काँग्रेसचे तीन वेळा बुलढाण्याच्या खामगाव विधानसभा मतदारसंघातून आमदार राहिलेले राणा दिलीपकुमार सानंदा हे लवकरच भाजपमध्ये प्रवेश करणार असल्याची चर्चा राजकीय वर्तुळात होत आहे दरम्यान या संदर्भात विविध वृत्तवाहिन्यांनी आज पा का दो गेल्या चार दिवसांपासून बातम्या देऊन दिलीप कुमार सानंदा यांच्या काँग्रेसला रामराम ठोकून भाजपात प्रवेश असल्याचे बातम्या प्रकाशित केल्या आहेत या संदर्भात सायन दैनिक खबरेशामतकने काँग्रेसचे माजी आमदार राणा दिलीपकुमार सानंदा यांची मुलाखत घेतली दिलीप कुमार सानंदा यांनी एकोणीसशे नव्याण्णव साली खामगाव विधानसभेची निवडणूक लढविली तेव्हापासून ते सलग दोन हजार नऊ पर्यंत काँग्रेसचे आमदार राहिले आहेत मात्र दोन हजार चौदा साली भाजपाचे आकाश फुंडकर यांनी त्यांचा पराभव केला आणि दोन हजार एकोणीस साली त्यांनी निवडणूक न लढविण्याचा निर्णय घेतला होता भाजपाच्या प्रवेशाबद्दल काय मानाने सानंदा आपणच ऐका सर चैनल के ऊपर आप भारतीय जनता पार्टी में प्रवेश कर रहे हैं ऐसे न्यूज़ पिछले दो दिनों से शुरू है तो आपका क्या कहना है इस बारे में सर तो दो दिन से नहीं चार पाँच दिनों से शुरू है ख़ास तौर पर मैं कांग्रेस का हूँ कांग्रेस में रहूँगा बाकी जो कुछ भी चल रहा है वो क्यों चल रहा है कौन चला रहा है इसकी मुझे, मुझे मालूम नहीं है मगर तो मैं कांग्रेस में कांग्रेस में रहूँगा और मैं आज मैं खामुआ में ही हूँ और जो बातें चल रही है कि मैं अमित शाह से मिलने वाला हूँ ये सब बात मैं जब खामगुआ में हूँ तो अमित शाह से मैं कैसा मिलूँ सर आपकी मुलाकात वीके पाटिल से हुई है तीन बार ऐसी जानकारी है और ऐसी चर्चा भी है तो इस बारे में आपका क्या कहना है वीके पाटिल से मेरे बहुत अच्छे संबंध है ठीक है पार्टी उनकी अलग है लेकिन मेरे पाराविक उनसे संबंध है कृपा शंकर सिंह भैया से मेरे पाराविक संबंध है कमलनाथ सिंह से मेरे पाराविक संबंध है डिप्टी सी उनसे मेरे पारिवारिक संबंध है संबंध रहना अलग बात है और विचारधारा अलग बात है सर कार्यकर्ताओं को क्या मैसेज देना चाहेंगे आप कांग्रेस के साथ हूं और कांग्रेस साथ में रहूँगा थैंक यू